हेलो दोस्तों, आज हम रिपेयर करेंगे मिक्सी। इसके अंदर हम मोटर चेंज कर रहे हैं। इसकी जो मोटर है, अंदर वाली मोटर वो बिल्कुल ख़राब हो गई है। उसका आर्मेचर बिल्कुल फॉल्ट हो गया और जिसका मोटर पूरी फॉल्ट थी, इसलिए हमने मोटर चेंज की इसकी कंप्लीट। और इसकी मोटर चेंज करने की ये LG कंपनी की मोटर है और इसको चेंज करते समय हमें ये ध्यान रखना है कि जो मोटर के कनेक्शन वायर है उसको सही तरीके से करना है। इसको फिटिंग एकदम फिट करना है। किस भाई को समझ में नहीं आई तो वो कमेंट कर सकता है और इसकी पूरी वीडियो डिटेल में मैं आपको भेज दूँगा। व्हाट्सएप नंबर है मेरे 78 593 709। किसी भाई कोई भी समस्या हो तो वो सीधा संपर्क कर सकते हैं। इस मोटर के अंदर फिटिंग से लेकर लास्ट तक की पूरी वीडियो है जो चैनल पर अपलोड कर दूँगा अगर कमेंट आई तो।